सुबह सुबह पकोड़े कौन खाता है? इनकी भी अलग अलग डिमांड है। बहू क्या कर रही है? पकोड़े बना रही मम्मी जी, जैसा आपने बोला था। किसके बना रही है? आलू के, क्योंकि आपने बोला था ना आलू के पकोड़े खाने का मन है। ये ले, गुलाब के बनाइए, ऐसे बनाइए गुलाब जैसे पकोड़े, ठीक है? गुलाब के पकोड़े? ये तो मैंने दूर दूर तक नहीं सुना, लेकिन इनकी फरमाइश है तो बनाना पड़ेगा। अब एक काम करती हूँ, इसी में डिप कर देती हूँ। ये खाएंगी तो खाती रह जाएंगी। अब इन 3 गुलाबों को भी इसमें रख देती हूँ। अरे बहू लिया? हाँ मम्मी जी, ला रही हूँ। अरे ये तीनों तो चिपक गए। ये तो कुछ भी खा लेंगी, चिपका हुआ ही सही। क्या बना दिए? मेरे गुलाबों को तूने क्या नाश कर दिया ये? आप ही ने तो बोला था गुलाब के पकोड़े। भगवान! अरे मम्मी जी खा के तो देखो, बहुत टेस्टी बने होंगे।